हेलो दोस्तों, अगर आपके पास भी BS6 स्प्लेंडर है, BS6 डिलक्स है और इसमें यहाँ पर तेल आ जाता है, जैसे चैन के आसपास यहाँ पर तेल लगा रहता है और नीचे एक दो ड्रॉप टपकती भी है, तो आपको क्या करना है। एक तो ये सील है, इसमें इसको डॉट सील कहते हैं, 10 रुपये की आपको मार्केट में मिलेगी और इसको निकाल के इसको चेंज कर लेना है। और जो ज़्यादा तेल आ रहा है नीचे, तो ये इसकी पैकिंग होती है मैग्नेट टापे वाली पैकिंग, इसको भी चेंज करवा लेना है। ये आपको 50 रुपये के करीब पैकिंग पड़ेगी और 10 रुपये की है। 60 रुपये में आपका यहाँ पर जो ऑयल है ये गंदा हुआ रहता है, ये बिल्कुल साफ़ हो जाएगा और यहाँ से जो टपकता है तेल वो भी सही हो जाएगा।